इस आखिरी महीने में जब इस साल का हिसाब करने बैठा तो समझ आया कि इस साल भी तो बहुत कुछ नहीं बदला है जिंदगी में। हाँ, उतार चढ़ाव कुछ ज्यादा है इस साल। कुछ अपनों को पाया तो कुछ को खो दिया है इस साल। मगर फिर भी अगले साल से उम्मीद है कि जब उसका हिसाब करने बैठे तो शायद गम कम खुशियां